भारत में ट्रेन हादसे एक गंभीर मुद्दा है। क्या आप जानते हैं कि इसके पीछे कई कारण हैं? सबसे पहले तकनीकी खराबी जैसे पुराने इंजन और खराब पटरियां। फिर मानव त्रुटि जैसे ड्राइवर की गलती। ओवरलोडिंग भी एक बड़ा कारण है जब ट्रेन पर ज्यादा सामान या यात्री होते हैं। प्राकृतिक आपदाएं जैसे बाढ़ और भूस्खलन भी हादसे का कारण बन सकती हैं। और सबसे महत्वपूर्ण, सुरक्षा में लापरवाही जैसे समय पर मरम्मत और निरीक्षण ना करना। इन सभी कारणों को ध्यान में रखते हुए हमें तकनीक और सुरक्षा पर ध्यान देना चाहिए। सुरक्षित यात्रा करें, सतर्क रहें।